स्टेशन यही है। सही आज जो काम किया है उसकी पूरी पूरी प्रशंसा करते हैं कि जिस तरह से महिलाओं के लिए एक अच्छी व्यवस्था खड़ा किया है, पुरुषों के लिए भी अच्छी व्यवस्था खड़ा किया है। लगातार गुणात्मक सुधार धनबाद स्टेशन में हो रहा है। अब कुछ कमियां हैं जिसको कमियों को भी दूर करने की दिशा में भी पहल की जा रही है कि हर एक प्लेटफॉर्म पर शौचालय और शौचालय की अच्छी व्यवस्था हो। अभी 2-3 प्लेटफॉर्म पर है। डीआरएम साहब ने बतलाया है कि उसके दिशा में भी हम पहल कर रहे हैं और जल्द से जल्द हर एक प्लेटफॉर्म पर अच्छी व्यवस्था, शौचालय के पुरुषों का अलग, महिलाओं का अलग, और यह व्यवस्था खड़ा करें। जो डीसी लाइन बंद है, जो सबसे बड़ा बात है, जो इस कोयलांचल का लाइफ लाइन है, उसके बारे में भी हमने परसों दिन बात किया पीयूष गोयल जी से, जो 377 में भी अभी बात आया था लोकसभा में। किसी भी परिस्थिति में मैं आपके माध्यम से आज इस उद्घाटन समारोह में कहना चाहता हूँ रेल मंत्रालय को और कोयला मंत्रालय को कि जो डीसी लाइन है उसको अविलंब चालू किया जाए, और अगर उसके नीचे में आग है तो इसका जांच किसने किया, कौन एक्सपर्ट ने जांच किया, क्योंकि डीजीएमएस के पास ऐसा कोई एक्सपर्ट नहीं है जो आग के बारे में जांच कर सके।